क्या करेंगे वो रुका रहता है।
अगर इस बीमारी से जीत गया तो
उसे यकीन हो गया कि अब उसका झूठ खुल जाएगा, तो अस्मा को जिंदा जला दिया उसने। ये सोच करके आपको तकलीफ होगी, मैं छुपा रहा था, लेकिन अमीर अली खान आए जाने क्या बताया आपको? क्या बताएंगे, वही अर्तुगरुल के झूठ, वही बहाने। कैसा तो के पास है, अब तो आप जान ही चुके हैं। जैसे आपकी खुशी अली सुल्तान, आपका दिल तो
سردار درویش ہوں، لیکن مسلمانوں کا درد مجھے بے چین کیے رہتا ہے۔ عالم اسلام کے احوال پر غور کرتا ہوں تو ہر جانب دشمن ہی نظر آتے ہیں، اور یہی کیا کم تھا کہ آپس میں بھی دستوں کے گریباں ہیں مسلمان۔ بھائی بھائی کے خون کا پیاسا ہے، غداریاں ہو رہی ہیں برابر۔ اس فانی دنیا کی خاطر اپنے بھائی کو ظالم کے آگے ڈال دیتا ہے، یہ سب بہت تکلیف دہ ہے میرے مرشد۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا سوچتا ہوں تو اپنے حال پر شرم آ جاتی ہے۔ حضرت آدم سے لے کر آج تک دنیا میں یہی ہوتا آیا ہے فرزند، نا امیدی کا کوئی سبب نہیں، میں بھی نہ ہر سولہ نہ کے دعوے نے قابیل سے حابیل کا قتل کر دیا، بھائی کے ہاتھوں بھائی کا خون بہنا شروع ہو گیا۔ دنیا میں جتنی بھی لڑائیاں ہیں، جتنے بھی جھگڑے ہیں، ان کا سبب کوئی کچھ بھی بتائے مگر قاتل بہرحال قابیل ہے۔ بھائی کو قتل کرنے والا ہر انسان بے شک لائق لعنت ہے، مگر دوسری طرف جو بھائی قتل ہوتا ہے وہ یقیناً اللہ کا دوست کہلائے گا، تو جو شخص بھی قابیل کی بجائے حابیل بنے گا وہ بے شک اللہ کو عزیز ہوگا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، انفو لائٹ میں خوش آمدید۔ دوستو، عرب وہ سرزمین ہے جس پر سرکار دو جہاں اور اللہ کے محبوب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جلوہ افروز ہوئے تھے۔ ان کی آمد سے پہلے عرب معاشرہ بہت سی بدعنوانیوں اور معاشرتی برائیوں کا شکار تھا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کے بعد نہ صرف عرب سرزمین برائیوں سے پاک ہوئی بلکہ امن و آشتی کا بہترین گہوارہ بھی بنی، اور آج اس سرزمین کو مکہ اور مدینہ جیسے خوبصورت اور پاک شہروں کی وجہ سے دنیا بھر کے مسلمانوں کی عبادت کا مرکزی مقام حاصل ہے۔ دوستو، سعودی عرب پہلے پہل تو ترقی و خوشحالی کے لحاظ سے کوئی خاص اہمیت نہیں رکھتا تھا، لیکن 1973 میں تیل کی دریافت کے بعد اس ملک نے ترقی کی طرف پہلا قدم رکھا، اور اس تیل کی بدولت اس کی دنیا بھر کے ممالک کے ساتھ سرمایہ کاری شروع ہوئی۔ 60 کی دہائی تک یہاں صرف خانہ بدوش آباد تھے، اور یہ تعلیمی لحاظ سے بھی کافی پیچھے تھا۔ 1974 میں یہاں باقاعدہ سکولوں اور یونیورسٹیوں کے قیام ہوئے، اور اب یہاں 14 بڑی یونیورسٹیاں ہیں، اور اس نے تعلیم کے لحاظ سے بھی کافی ترقی کی ہے۔ اس کے علاوہ عورتوں کی تعلیم کے حوالے سے پہلے کوئی خاص رجحان نہیں تھا، لیکن بعد ازاں کل آبادی میں سے 48% عورتیں تعلیم یافتہ ہیں۔ بہرحال امن و آشتی کا عظیم گہوارہ گزرتے وقت کے ساتھ ساتھ پھر سے سازشوں کا مرکز بننے لگا ہے۔ اسلام دشمن طاقتیں جو عرصہ دراز سے اس کوشش میں سرگرداں تھیں کہ مسلمانوں کی اس عظیم عبادت گاہ کو کس طرح تباہ کیا جائے، لیکن اپنے مقاصد میں خاطر خواہ کامیابی نہ ملنے کے بعد اب انہوں نے اپنا طریقہ واردات بھی تھوڑا سا تبدیل کیا ہے، اور بظاہر ترقی کے خواب دکھا کر یہ اسلام دشمن طاقتیں اپنے مقاصد میں کامیابی کی طرف رواں دواں ہیں، اور یہ کامیابی انہیں جدید شہر کی صورت میں ملے گی جس کا نام نیوم سٹی پروجیکٹ ہے۔ خواتین حضرات، نیوم کیا ہے اور کس طرح اس پاک سرزمین کو تباہی کے گڑھوں میں پھینکنے والا ہے، اس پر آج کی ویڈیو میں بات کریں گے، لیکن نئے آنے والے ویورز سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر لیں
और इसके साथ मौजूद बेल के बटन को भी दबा दें ताकि आपको हमारी हर नई वीडियो वक्त पर मिल सके। लफ्ज़ न्यूम दो अल्फाज पर मुश्तमिल है, न्यू और एम। न्यू से मुराद नया और एम यहाँ पर मुस्तकबिल को शो कर रहा है, यानी पूरे लफ्ज़ का मतलब बनता है नया मुस्तकबिल। और ये नया मुस्तकबिल किन अजाइम और तबाहकारियों का गढ़ होगा, इस पर आज की वीडियो में रोशनी डालेंगे। तो दोस्तों, न्यूम सिटी प्रोजेक्ट मौजूदा सऊदी फरमानरवा मोहम्मद सलमान के ऐलान पर शुरू किया गया है, जो गैर मुस्लिम ममालिक की मदद से बनाया जा रहा है। इसराइल के साथ मुआहदे के तहत सऊदी फरमानरवा ने ऐसा जदीद शहर बनाने का ऐलान किया है जिसकी बिना पर सऊदी अरब अगले 10 सालों में उनके बकौल तरक्की के सारे रिकॉर्ड तोड़ देगा। इस नए शहर में जदीद दौर के हर जदीद तरीके को मद्देनजर रखते हुए हर सेक्टर की तश्कील दी जाएगी। 9 मुख्तलिफ इन्वेस्टमेंट सेक्टर्स होंगे और रिहायशी मकानात को हर तरह की जदीद सहूलियात से आरास्ता किया जाएगा और इंतहाई आला होंगे। जरूरियात जिंदगी की ऐसी सहूलियात फराहम की जाएंगी जो इससे पहले कभी मुतारिफ ना हुई हों। और इंतहाई अहम और हैरत अंगेज बात यह है कि इंसानों को खुद से कोई काम करने की जरूरत नहीं होगी, बल्कि हर काम उनकी उंगली के इशारे का मुंतजर होगा, यानी ऐसे रोबोट्स मुतारिफ कराए जाएंगे जो जदीद टेक्नोलॉजी के मुताबिक काम करेंगे। पानी, बिजली, नकल व हमल, ज़राए मुवासलात, खुराक, डिजिटल साइंस, बायोटेक्नोलॉजी, सिनेमाघर और इंटरटेनमेंट के जदीद तरीन इंतजाम होंगे। अलगर्ज ये नया शहर इंसानी तहजीब व तरक्की को एक नया मोड़ देगा। इसके अलावा ये शहर हिफाजती निज़ाम के हवाले से भी सबसे महफूज होगा, क्योंकि हर काम रोबोट और कंप्यूटर के तहत होगा, इसलिए किसी भी किस्म के खतरे का इम्कान नहीं होगा और औरतों को हर लिहाज से आगे बढ़ने के मौके फराहम किए जाएंगे। और इंतहाई हैरत की बात यह है कि अरब जिस मुल्क में औरतों का इस्लामी लिबास में निकलना अहम करार दिया गया था, अब औरतों को जदीद लिबास में निकलने का हुक्म होगा। वो अपनी मर्जी के मुताबिक जदीद मगरबी लिबास पहने भी निकल सकती हैं और अपने अमूर अंजाम दे सकती हैं। इसके अलावा ये शहर किसी भी किस्म की गवर्नमेंट पर इन्हसार नहीं करेगा, बल्कि गवर्नमेंट के कवानीनों आइन से आज़ाद होगा। अगर लोकेशन की बात की जाए तो ये अरब के ऐसे मरकज में होगा जहाँ से तमाम ममालिक के साथ तिजारत और नकलो हमल बआसानी हो सके। खसूसन एशिया, यूरोप और अफ्रीका की तिजारत का मरकज होगा। इसका कुल रकबा 26,500 मुरबा किलोमीटर होगा और सब्जाजारों पर मुश्तमिल होगा। जियोग्राफिक पोजीशन ऐसी होगी कि दुनिया के 10 बड़े मुल्कों की तिजारत का बहाव इसकी तरफ हो जाएगा। दुनिया की 80% आबादी 7 घंटों के अंदर यहाँ पहुँच सकेगी। यहाँ सनअतों की चेन बनाई जाएगी जिसकी वजह से दुनिया भर के ममालिक के साथ सरमायाकारी होगी और इस सरमायाकारी के नतीजे में मिलने वाले ज़रे मुबादला से इस शहर को मजीद सहूलियात से आरास्ता किया जाएगा। इनके मुताबिक ये शहर ऐसा होगा जो इसे हर लिहाज से तमाम दुनिया से जुदा करेगा, जो पिछले 100 सालों में कभी नहीं हुआ। नाज़रीन ग्रामी, इन तमाम बातों से अगरचा बहुत सी बातें आप लोगों को मुस्बत भी लग रही होंगी और ऐसा है भी, इन तमाम सहूलियात और तरक्की याफ्ता कामों का जिक्र बेशक ऐसा है जो तमाम लोगों के लिए कशिश का बाइस बनता है, लेकिन तरक्की और खुशहाली के सुहाने ख्वाब दिखाकर इसराइल और गैर मुस्लिम ताकतें इस मुल्क को तबाही के किन गढ़ों में फेंकने वाली हैं, इसका अंदाजा आने वाले वक्त में बखूबी हो जाएगा। एक मुस्लिम मुल्क होने के नाते इसके लाहे अमल में जो बातें बताई गई हैं, इनमें से बहुत सी बातें हर तरह से इस्लाम दुश्मनी को जाहिर करती हैं, बशर्त ये कि गौर किया जाए। जदीद दौर का जदीद शहर हर लिहाज से मगरबी ममालिक की तकलीद करता नजर आएगा और 1400 साल पहले की गई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशगोई को सच साबित करता नजर आएगा कि कयामत के नज़दीक फहाशी आम हो जाएगी। दोस्तों, तमाम ममालिक में फहाशी अब तक तो बड़ी हद तक आम हो चुकी थी, लेकिन इस मुल्क में मक्का और मदीना जैसे शहरों का तकद्दस कायम करते हुए बज़ाहिर फहश कामों को सख्त ममानत की गई थी, लेकिन इस शहर के बनने के बाद यह तकद्दस भी खत्म हो जाएगा, क्योंकि ये शहर गवर्नमेंट के जरिए असर नहीं होगा, इसलिए इसमें किसी भी काम से रोकना या ममानत उनके बस में नहीं होगी। जदीद शहर में स्विमिंग पूल्स, क्लब और मुख्तलिफ दीगर मंसूबों को भी मद्देनजर रखा गया है। तरक्की और खुशहाली का ये अजीम शाहकार मुसलमानों के लिए क्या रंग लाने वाला है, ये आने वाला वक्त ही बताएगा। नाज़रीन, ये थी हमारी आज की वीडियो। वीडियो पसंद आने की सूरत में इसको लाइक करके अपने अजीजों के साथ फेसबुक, व्हाट्सएप पर शेयर कर दें। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें और इसके साथ मौजूद बेल के बटन को भी दबा दें ताकि आपको हमारी हर नई वीडियो वक्त पर मिल सके।
انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔